आती है भी शायरी सुना दो, सुनानी है तो गाइस हम इन दोनों में से डिसाइड करके बताते हैं आपको कि हमने कौन सा डालना है। तो गाइस व्लॉग में हम जाने वाले हैं बुलेट का टायर चेंज करवाने, तो उससे पहले चलते हैं दोस्तों के पास, तो फिर करवाते हैं बुलेट का टायर चेंज। गाइस अभी हम जा रहे हैं गन्ने का जूस ने, क्या बोलते हैं उसको, शुगर के जूस नहीं हो रही, कुछ बोलते हैं ना। हाँ गाइस अभी हम जा रहे हैं रो पीने, तो उसके बाद चलते हैं हम टायर चेंज कराने। गाइस हम थोड़ी अलग टाइप की मोटो ब्लॉगिंग कर रहे हैं। एक दोस्त हमारा गाड़ी में है और हम दोनों बाइक पे। किसका सही होता है? भाई 3 लगाना गन्ने का जूस 3। तो अभी अनुज भाई को कुछ काम था तो वो जा रहे हैं। तो ठीक है अनुज भाई, ओके। अनुज भाई निकल गए हैं, तो अभी हम चलते हैं टायर डलवाने। हम डलवा लेते हैं पेट्रोल, तो फिर चलते हैं टायर चेंज करवाने। आती है भी शायरी सुना दो, सुनानी है तो ऑनलाइन ही सुनाते, चलो ऑफलाइन सुना दो फिर। गाइस ये है हमारी बाइक और इसके टायर की कुछ इस तरह की कंडीशन है, जैसे कि आप देख सकते हो। इसकी ग्रिप भी थोड़ी चलेगी और यहाँ से भी थोड़ा ये रिप्ड हो गया, और इसको आज बाय बाय करने का टाइम हो गया और डलवाते हैं आज न्यू टायर। फाइनली हम पहुंच चुके हैं टायर वाली दुकान पे, तो अब हम कराते हैं टायर को चेंज। तो गाइस हमने ये 2 टायर सेलेक्ट किए हैं, तो अभी भैया से पूछ लेते हैं इनके बारे में। भाई इसकी क्या रेंज रहेगी, क्या प्राइस का है? ये भैया पड़ेगा लेफ्ट वाला 21-22 रुपये का। 21-22 का। तो ये जो मोटा वाला है ये 28 का है, डिस्काउंट करके 25 का लगेगा। अच्छा, तो ये ऑफ रोडिंग के लिए भी है ना? ठीक है, तो इनकी बिट्स बता दो क्या क्या मतलब। ये 110 में आएगा, ये 120 में आएगा। अच्छा, तो क्या मतलब इनकी वारंटी क्या रहेगी? 2 साल इसकी कटने की वारंटी, कट जाए फट जाए जैसे मर्जी। कई बार पंचर सुराख बड़ा हो जाता है, पंचर नहीं करता, ये रिप्लेस हो जाएगा। दोनों की इतनी है? जी, ये जितना यूज़ किया होगा वो आपको पे करना पड़ेगा, बाकी कंपनी टैक्स। गाइस हम इन दोनों में से डिसाइड करके बताते हैं आपको कि हमने कौन सा डालना है। तो गाइस ये हमने ऑफ रोडिंग वाला टायर सेलेक्ट किया है, तो अब ये डलवाते हैं। सीएड का टायर तो काफ़ी बढ़िया, वैसे हमने सीएड का डलवाया। अभी छोड़ते हैं इसको अनमोल को घर में, फिर निकलते हैं घर की तरफ। तो गाइस टायर चेंज हो चुका है, तो आज के ब्लॉग में इतना ही था।